यहाँ पर ऑन ऑफ बटन हो गया, यहाँ पर आपको पिच बैंड और सादा मॉड्यूलेशन, ऊपर मॉड्यूलेशन, ये पिच बैंड का काम करता है। ये सबसे अजब गजब का ऑप्शन दिया गया है। तो गाइस ये बहुत प्यारा कीबोर्ड है। जब हम थोड़े बहुत इसमें बजा के देखते हैं, हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, वेलकम बैक टू वन मोर ब्लॉग ऑफ बीज इंडिया। यस, आज मेरे पास है रोलैंड का E09 इंटरैक्टिव कीबोर्ड। इसका हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग और उसके बाद हम इसके एसेसरीज देखेंगे, इसके फीचर्स थोड़े बहुत देखेंगे और जल्दी से डीप रिव्यू आएगा, अनटोल्ड कंपैरिजन आएगा, ऑफर देखेंगे, क्योंकि भारत का मात्र ये एक ऐसा चैनल है जिसमें आपको पूरा का पूरा डिटेल्ड रिव्यू मिलता है। कोई मतलब नहीं हमें आप ये लें या ना लें, हमसे लें या किसी से भी लें, या ये लें या वो लें। हमारा मतलब है कि सिर्फ लेने से पहले इसे देख लें, समझ लें कि ये 30,000 के मतलब का है, लेने से क्या क्या कर सकते हैं और इसे ना लेंगे तो क्या क्या खो सकते हैं। अगर इसके ऑफर की बात करें, मार्केट में अभी वैसे ज़्यादा पीस मैं नहीं दे पा रहा, क्योंकि यमा का डिस्ट्रीब्यूटर हूँ, रोलैंड का, केशियो का डिस्ट्रीब्यूटर आपको ऑलरेडी पता है। नॉट ओनली साउथ इंडिया, ऑल ओवर इंडिया में हम डिस्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं, इसलिए हमारे होलसेल प्राइस होते हैं। हमारा म्यूजिक शोरूम के साथ साथ हम होलसेल में डील करते हैं, तो इसमें से काफ़ी कम में हम दे रहे हैं और ये बहुत मुझे खुशी हो रही है कि आप लोगों का प्यार और आदर मुझे मिल रहा है, यानी हमारे बीज इंडिया चैनल को मिल रहा है। सो गाइज, इसको मैं अनबॉक्सिंग करते समय जब मैंने इसमें MRP देखा बॉक्स में, कोई मुझे MRP नहीं मिला। हालांकि मार्केट में ये 38,000 39,000 का MRP मुझे मार्केट में मिलता है और 42 43 का भी MRP मिलता है। हालांकि मेरे बॉक्स में मुझे MRP नहीं मिला, मैंने चारों तरफ ढूंढ के देखा। और उसके बाद जब मैं इसके सेलिंग प्राइस की बात करता हूं तो मार्केट में आपको ये फ्लिपकार्ट, अमेजोन, बजाओ, कई जगह आपको ये मिल जा रहे हैं 33,000, 34,000, 32,000। मात्र हमारे पास इसका ऑफर प्राइस मौजूद है। लास्ट में आपको बता दो, जल्दी से हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो स्टार्टिंग में कुछ इस तरीके से दिखता है फ्रेंड्स, इसका बॉक्स कुछ इस तरीके से दिखता है। चारों तरफ से देखते समय 4 फीट का लंबा बॉक्स है और 1.5 फीट का इसकी चौड़ाई है। और जब इस बॉक्स को हम ओपन करते हैं, ओपन करते के साथ ही इसमें एक बहुत ही जबरदस्त हेल्दी पैकिंग मिलता है। यस, ये पैकिंग काफ़ी हेल्दी है। बाकी जितने भी कीबोर्ड्स मैंने देखे, यमा के 50,000 के कीबोर्ड, 80,000 के कीबोर्ड, 1 लाख के कीबोर्ड, पता नहीं ये चीज़ मुझे यमा में पसंद नहीं आई। हालांकि मैं यमा का ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर हूँ, मेरे को कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप मेरे सब्सक्राइबर हैं, सच बताना जरूरी है। हेल्दी पैकिंग नहीं है यमा का। जो 50,000 का कीबोर्ड है SX सीरीज़ का, बीच में गत्ता दे दिया, लेकिन इस कीबोर्ड में पैकिंग मुझे इतना प्यारा लगा। स्पेशली ये BK3 भी से भी ज़्यादा मेरे को E09 का पैकिंग, अगर मुझे पूछते मार्क कितना होता तो मैं 10 आउट ऑफ 10 दूंगा। बीच में काफ़ी बड़ा स्पॉन्ज और दोनों तरफ काफ़ी हेल्दी फॉर्म पैक दिया गया है और बीच में ब्रैकेट लगाया गया, ये नहीं कि ऊपर लगाया निकाला, ऐसे नहीं, ब्रैकेट टाइप का दिया गया है जिसके बीच में ये कीबोर्ड मौजूद होता है। इसके इस तरफ एडॉप्टर है और मैनुअल सबसे नीचे इसके अंदर दिया गया है। मैनुअल की खासियत अगर मैं बताऊं तो मैनुअल में आपको तकरीबन 50 पेज इसमें मिल जाते हैं और 50 पेज के साथ साथ इसमें कुछ ड्रम्स किट्स, टोन्स, वॉइसेस के कलेक्शंस के नाम बताए गए हैं। और अगर आप अंदर और थोड़ा जांचेंगे, देखेंगे तो आपको एक इंडियन इन का एक स्टिकर मिलेगा जो इस कीबोर्ड के सामने लगाया जाता है। वो बहुत प्यारा लगता है देखने में, वो आपकी मर्जी है। वो स्टिकर आप चाहे तो लगा सकते हैं, जैसे मैंने लगाया। हाँ, मैं भारतवासी। बाकी इसका कलर की अगर हम बात करते हैं तो जब मैं इसको निकालता हूँ, ये देखिए इसका पैकिंग इस तरीके से खुलता है। ये पोटली पैकिंग थोड़ा सा मुझे इनकन्वीनियंस लगता है मुझे, मतलब इतना बाहर से ये चकाचक और अंदर से पैकिंग इन्होंने ये थोड़ा सा ये मतलब मरोड़ के रखने वाला पैकिंग कर दिया। एक कैरी बैग टाइप दे देते स्पॉन्ज का, जैसे यमा में मिलता है, उस कैरी बैग में डाल। इन्होंने ऐसा कर दिया चारों तरफ से, मतलब पेपर को फोल्ड करके रखते हैं ना इस तरीके से, इसको खोलो फिर ओपन। बस ये चीज़ मुझे पैकिंग में ये चीज़ थोड़ी सी मेरे को समझ आता, पता नहीं रोलैंड ऐसा क्यों करता है, क्योंकि पैकेट टाइप हो तो जाकर हम लगा के रख सकते हैं, इसको फोल्ड कहाँ करते रहेंगे बार बार। चलिए जाने दीजिए, पैकिंग एक तरफ रखते हैं। तो ये रहा रोलैंड
E09 इंटरैक्टिव कीबोर्ड, यस इसे कहते हैं रोलैंड। और अगर कीबोर्ड को हम देखें तो आपको कुछ इस तरीके से इसका कलर दिख जाता है और काफ़ी अच्छा इसका थिकनेस और इसका जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया। ये देखिए, हालांकि ज़्यादा चौड़ा नहीं है, थोड़ा कम है, बहुत ही प्यारा है। और साथ में आपको ये बताता हूँ, इसका कंपैरिजन आएगा रोलैंड BK3 के साथ। बाकी इस बजट में तो यमा में तो है नहीं, केशो में है, लेकिन केशो इसके सामने टिकेगा नहीं टिकेगा कुछ कह नहीं सकता। लेकिन इसके सामने एक तगड़ा मुकाबला है BK3 का। यार इसे ले या उसे ले, थोड़ा पंगा हो जाता है। तो मेरे डीप रिव्यू आप जरूर देखिए। हो सकता है पहले की वीडियो से तमिल में कट्टर पट्टर हूँ, मद्रासी में, तमिल में अलग, मद्रासी में अलग, मलयालम में अलग और हिंदी में अलग बना देता हूँ, क्योंकि हम हैं भारतवासी। तो इसको कर देता हूँ मैं एक तरफ। इसका लुक दूर से देखने में कुछ इस तरीके से शाइनेबल दिखता है। ब्लैक कलर, ग्रे कलर, वाइट कलर का मिश्रण है, काफ़ी लंबा लगता है। ये हमेशा ये कीबोर्ड जो होते हैं ना, जो BK3 और ये इस टाइप के कैटेगरी रोलैंड के, काफ़ी लंबे लंबे निकाल के लेकर आता है। ये पता नहीं क्यों ऐसा, पतले पतले कीबोर्ड लंबे निकल, लेकिन यमा का केशो का थोड़ा चौड़ा चौड़ा होता है, ज़्यादा लंबा नहीं होता। लेकिन ये अपने कीबोर्ड काफ़ी लंबा बनाता है। तो ठीक है, मैं कह रहा हूँ, हमें क्या मतलब, हमें तो इसकी आवाज़ से मतलब है। 61 लार्ज कीज मिलते हैं और बटन सेम बिल्कुल ही अच्छे खासे बटन है। थोड़े क्लोजअप व्यू देखते हैं इसके और कुछ जानकारी जानते हैं। बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे डीप रिव्यू आएंगे। इस कीबोर्ड से आप क्या, भाई शांत हो जा, सॉरी, इस कीबोर्ड से आप क्या कमाल कर सकते हैं, वो सब आप डीप रिव्यू देखेंगे तब जाकर समझ आएगा, नहीं तो कुछ समझ नहीं आएगा। सारे कीबोर्ड बेचने के लिए कुछ लोग यूट्यूब में या कुछ कई जगह ये अच्छा है, म्यूजिक शोरूम में जाएंगे, उसको कोई मतलब नहीं आप इसे लें उसे लें, उसे मतलब है सिर्फ 1000 रुपये का आज का कमीशन मिल जाए, ये अच्छा है जी, ये अच्छा है, ये अच्छा है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ, मुस्कुराते हुए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये है बीज इंडिया, बड़े काम का चैनल। चलिए थोड़ा क्लोजअप आते हैं और थोड़ा इसका क्लोजअप व्यू देखते हैं। तो गाइस, जिस तरीके से रोलैंड का ब्रांडिंग यहाँ मिलता है, और एडाप्टर की बात कर लेते हैं साथ साथ। यहाँ पर मिल जाता है आपको 9 वाट का, ये रहा 9 वाट का यहाँ पर एडाप्टर मिल जाता है, जो 2.0 एम्प्स का है। और ये बिल्कुल प्रोफेशनल रोलैंड का अडाप्टर है। ये ब्रांडिंग अडाप्टर जो मिल जाता है इसके अंदर, तकरीबन 4 मीटर का, ये 3.5 मीटर का वायर बन जाता है पावर के साथ, इसके साथ। चलिए हम कंटिन्यू करते हैं। रोलैंड का यहाँ ब्रांडिंग मिल जाता है, यहाँ पे E09 मिल जाता है। और पीछे से इस तरीके से, आगे से मैं इसको पूरा आपको ऑन करके दिखता हूँ ताकि ज़्यादा बेहतर लगे। ये देखिए, ये पूरा मैकेनिकल बटन है, ये रबड़ वाला बटन नहीं है, मैं पहले बताता हूँ। सारे बटन आप ध्यान से देखिए, ये देखा, इसे कहते हैं मैकेनिकल बटन, जो काफ़ी लॉन्ग लाइफ चलेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो जैसे ही सबसे पहले मैं इसे ऑन करता हूँ, फटाफट हम नज़र लगाते हैं इस पर। यहाँ पर मिलता है रोलैंड E09 ब्रांडिंग और पियानो ऑन हो जाता है और साथ साथ पियानो दिखता है। ठीक है, ये देखिए, बटन बिल्कुल BK3 की तरह ही है, मतलब ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, लेकिन हैवी ड्यूटी बटन है ये, मतलब काफ़ी आप ज़बरदस्त रफ एंड टफ यूज़ कर सकते हैं, वो वाला बटन है ये। और हम इससे रोलैंड का एक ब्रांडिंग मिल जाता है। स्पीकर दिखने में छोटा है और आवाज़ भी कम है, मैं पहले बता देता हूँ आपको, आवाज़ ज़्यादा इसमें कम मिल रहा है BK3 के मुकाबले। 7.3 या 7.2 वाट्स का 2 स्पीकर मिल जाता है, जो कि काफ़ी कम आवाज़ है। आपको एम्पलीफायर लगा तब मज़ा आएगा। तो यहाँ पर ऑन ऑफ बटन हो गया। यहाँ पर आपको पिच बैंड और साथ मॉड्यूलेशन, ऊपर मॉड्यूलेशन, ये पिच बैंड का काम करता है। ये सबसे अजब गजब का ऑप्शन दिया गया है फ़ोन यानी हेडफोन्स के लिए 1-2, 2 जने के लिए, यानी एक गायक के लिए, एक म्यूजिशियन के लिए। यानी इसको कुछ पर्पस से बनाया गया है कि स्टूडियो के साथ साथ आप इसको मतलब पर्सनल रिकॉर्डिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पर नज़र लगाएं, वॉल्यूम का बटन है और साथ साथ यहाँ पर आपको मिलता है अरेंजर, कीबोर्ड और बैलेंस का। ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, मैं ऑलरेडी BK3 में बता चुका हूँ। टेम्पो टैप का बटन मिल जाता है, तबला स्टाइल्स के कलेक्शन मिल जाते हैं, तबला इंडिया, पॉप, रॉक, जैज, लैटिन एंड ट्रेडिशनल। फिर उसके नीचे आपको मिलता है मेट्रोनोम, देन बैंड ऑर्केस्ट्रा, बहुत प्यारा ऑप्शन है, मैं सब आपको डीपली में बताऊंगा। ड्रम, बाज, कॉम्बो, फुल बैंड, एको, कीबोर्ड के साथ, कीबोर्ड मोड के साथ आपको अरेंजर, पियानो मिल जाता है। नीचे देखते हैं सॉन्ग का बटन अलग से मिल जाता है, सिंगल स्टार्ट मिल जाता है, इंट्रो मिल जाता है, ओरिजिनल मिल जाता है, फिल्म मिल जाता है, वेरिएशंस मिल जाते हैं, एंडिंग मिल जाते हैं, स्टार्ट स्टॉप मिल जाते हैं। फिर यहाँ पर E09 का ब्रांडिंग मिल जाता है इन
और साथ साथ इंटरेक्टिव अरेंजर करके एक ब्रांडिंग मिल जाता है। और इधर देखते हैं हमें इंडियन एडिशन करके एक ऑप्शन मिल जाता है ब्रांडिंग। यहाँ मिल जाता है म्यूजिक असिस्टेंट, फिर यहाँ मिल जाता है हमें स्टाइल्स के कलेक्शंस, और यहाँ मिल जाते हैं हमें फंक्शंस, यानी स्टाइल का बटन है जो इस डेमो का काम करता है, फंक्शन बटन है, और साथ साथ नाम दिया गया है KBD स्केल। बहुत ही अच्छे ऑप्शन हैं, तो मतलब एक बटन 3-3-4-4-4 का काम करे, इसलिए मैं कह रहा हूँ डीप रिव्यू को छोड़ देंगे तो इस बटन, इस कीबोर्ड के ऊपर ज़्यादा समझ आया। फैमिली बटन दिया गया और बीच में रिकॉर्डिंग मोड दिया गया। यहाँ पर अगर आप देखेंगे कीबोर्ड कंट्रोल में स्प्लिट ड्यूल ट्रांसपोज कीबोर्ड टच, फिर यहाँ पर दिया गया वन टच, ऑलरेडी मैं बता चुका इसके बारे में पहले के कीबोर्ड्स में। टोन्स दिए गए हैं, यूज़र प्रोग्राम, राइट, सेलेक्ट, रिकॉर्डिंग ट्रैक, फिर यहाँ पर टेम्पो के लिए प्लस माइनस, फिर यहाँ पर मेलोडी इंटेलिजेंस, फिर ये न्यूमरिक बटन है, न्यूमरिक एक्टिव करने के लिए बटन है। न्यूमरिक बटन मतलब ये सारा न्यूमरिक में एक्टिव हो जाएगा जैसे ही मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ। यहाँ के हमें टोन्स के कलेक्शन मिल जाते हैं, पियानो, ऑर्गन, गिटार, बास, स्ट्रिंग्स, वोकल, सैक्सोफोन, ब्रास, सिंक्रोनस, वर्ल्ड, इंडिया एंड ड्रम्स और इंटरेक्टिव अरेंजर कीबोर्ड यहाँ पर छोटा सा लिया है, जनरल मिडी 2। तो ये था आपका इंट्रोडक्शन कि आखिर इस कीबोर्ड के अंदर है क्या और क्या नहीं है। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं ये आपको पता होगा। मैं आपको डीप रिव्यू में लेकर जाने से पहले आपको थोड़ा सा इसको बजा के दिखाता हूँ। इसमें कॉर्ड भी आप लगा सकते हैं, इसमें कई ऐसे ऑप्शंस हैं जो आपके परफॉर्मेंस को 4 चांद लगा देंगे। तो गाइस ये बहुत प्यारा कीबोर्ड है, जब हम थोड़े बहुत इसमें बजा के देखते हैं बहुत सारे ऐसे वेरिएशंस हैं। मैं ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं करूंगा, वीडियो को लंबा नहीं बनाना चाहता। जो हमसे जुड़े हुए उनको पता है कि इसके बाद आएगा इंटरेक्टिव डीप रिव्यू, जिसमें आपको लगभग सभी एक पोर्शन एक सीज़न में कवर करूंगा, या तो मैं 1-2 सीज़न बना दूंगा। पूरा कीबोर्ड आपको खोल के बता देंगे कि इसके अंदर क्या क्या परफॉर्मेंस है, क्या क्या कर सकते हो, सिखा भी देंगे, समझा भी देंगे। और अगर आप चैनल में नए तो मुस्कुराते हुए सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं ऑफर बता देता हूँ, मार्केट में ये आपको मिलेगा 33-34 हज़ार का, हमारे पास इसका मात्र ऑफर है 29,500 रुपये का, या 29,000 का हम देंगे, लेकिन पीस बहुत कम है। व्हाट्सअप कर लीजिए, कॉल कभी मत कीजिए, सिर्फ व्हाट्सअप में कॉन्टैक्ट कीजिए। पेमेंट करना हो तब जाकर कॉल कीजिएगा जब व्हाट्सअप में पूरी तसल्ली हो जाए, ठीक है। हमारा वेबसाइट है BizIndiaBuy.com। अभी फिलहाल ये अंडर प्रोसेसिंग में है, कुछ कारण से दिवाली का रश इतना ज़्यादा है कि हम ग्राउंड लेवल ऑफलाइन के कस्टमर्स को संभाल नहीं पा रहे, इसलिए हमने वेबसाइट को ही बंद कर दिया कुछ दिन के लिए, क्योंकि जब हम संभाल ही नहीं पाएंगे तो कैसे हम डील करेंगे, इसलिए आपको वो वेबसाइट काम नहीं करेगा। 10-15 दिन की बात है, अभी स्टार्ट हो जाएगा, सिर्फ ऑफलाइन में हम काम कर रहे हैं। तो गाइज ये वीडियो कैसा लगा, अपने जितने भी E09 रोलैंड कस्टमर्स हैं उनके साथ शेयर कीजिए। कुछ सवाल मैं बताता हूँ, अगर ये बिगिनर्स के लिए लेना चाहते हैं, बिल्कुल बिगिनर्स के लिए है। और अगर आप ऑर्केस्ट्रा के लेना चाहते हैं, एकदम बेस्ट पीस है ऑर्केस्ट्रा का। अगर आप चर्च के लिए लेना चाहते हैं, एकदम बेस्ट पीस है, क्योंकि इसके अंदर आपको मिल जाता है कॉर्ड के लिए बटन, कॉर्ड्स और काफ़ी अच्छे रिदम्स मिल जाते हैं। इसमें 2 चीज़ सबसे बड़ी कमी लगी, इसमें पेन ड्राइव नहीं लगा सकते हैं क्योंकि USB पेन ड्राइव लगाने का ऑप्शन दिया ही नहीं है। USB होस्ट का ऑप्शन नहीं दिया गया, बाकी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आप पीछे की तरफ थोड़ा सा हम नज़र लगाएं तो गाइस थोड़ा हम पीछे भी देख लेते हैं साथ साथ। यहाँ पर आपको मिल जाता है रोलैंड का ब्रांडिंग, और यहाँ आपको मिल जाता है आउट इन मिडी 5 पोर्ट, और फुट स्विच मिल जाता है, उस पर लेफ्ट एंड राइट आउटपुट मिल जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पर कनेक्टिविटी मिल जाती है पावर की। बाकी यहाँ पर आप देख चुके हैं, कोई USB का और USB होस्ट का कोई ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर E09 और यहाँ पर कुछ सीरियल नंबर, कुछ ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ गाइज, आप जरूर हमारे डीप रिव्यू को देखें, क्योंकि और भी क्या क्या चीज़ें इसमें कमी है और क्या क्या इसमें बेस्ट फ्यूचर्स है मैं सब आपको बता दूंगा। लेकिन है ये बहुत ही प्यारा बढ़िया कीबोर्ड, इंडियन सीरीज, इंडियंस के कलेक्शन भरपूर आपको उसको मिलेंगे। अच्छे प्रोग्राम्स के लिए, लाइव कॉन्सेप्ट्स के लिए, प्रोग्राम्स के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बजट कीबोर्ड है, बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है, क्योंकि इस सीरीज़ को एंड करता हूँ और मिलता हूँ डीप रिव्यू में और साथ साथ अनटोल्ड कंपैरिजन में। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिए। 1 मिनट, हमारे और 3 चैनल हैं, अगर हमारे साथ आप घूमना चाहते हैं तो पिंक इंडिया, और कुछ गॉसिप, समाचार, न्यूज़, कुछ मतलब चटपटी खबरें लेना चाहते हैं, ओ माय गॉड,
और अगर आप डरपोक नहीं है तो फेयरलेस इंडिया। हालांकि तीनों नए चैनल हैं, जल्दी जल्दी कंटेंट्स रेडी हो रहे हैं, इतने कंटेंट्स को अपलोड नहीं कर पा रहे, जल्दी से उसमें भरपूर कंटेंट्स मिलेगा। पर आप इंटरेस्ट लेते हैं तो जल्दी से उसे भी सब लें। जब तक हमारे साथ इस तरीके से अपना प्यार देते रहिए, जुड़े रहिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। सेव रे, गॉड ब्लेस यू एंड बाय बाय, थैंक यू।